भाई साहब ये क्या बच्चा तो लेके जा रहा है भाई साहब, इसके बाद क्या ये क्या बच्चे को तो बहुत चोट लगी है, खून भी बह रहे हैं ये खून यार। ये डॉगी देखते क्या करता है। वाह यार ये तो उसको लेके जा रहा है, हॉस्पिटल लेके जा रहा है, हॉस्पिटल लेके जा रहा है शायद से। देखते हैं अब ये क्या करता है। तो भाई ये तो बहुत खतरनाक भाई साहब, जबरदस्त भाई साहब। ये इंसानों से ये डॉगी अच्छा है, अच्छा है।